अब्बा जान ने कदे भी इस निकाल ही मना नहीं किया। उन्होंने तो आखिरी पल तक थोड़ा इंतजार किया, पर तुसी नहीं आए तो इस ने यहाँ भिजवा दिता कि तुसी इस निकाल ही रजामंद नहीं हो। अब्बा जान ने उहदे जवाबदेही दे विच एक खत भिजवाया कहते उहदे हाथ, पर थोड़ा कोई जवाब नहीं आया। सब झूठ है, इनकार मेरे वालों नहीं सगो तेरे अब्बा जान वालों आया। मैं तो नवे नवे ही दुल्हन बन के अखीर तक उन्होंने इंतजार करती बूहे ते खड़ोती रही, पर वो बरात तक कदे आई ही नहीं। साढ़े बड़े टुकी समझ सकती है ना उस वक्त मेरा की हाल होने होना। मेरे अब्बा जान ते भाई जान दोवें खानदान के दुश्मन पुटा के इस रिश्ते मंजूर नामा दिता, मेरी मुहब्बत को मंजूर किया। अंजाम क्यों वो सदमा उस वक्त हमेशा भी मेरे अब्बू जान सब तो वक कर मैं बस एक बेजान लाश बन के रह गई। उस वक्त मैं फैसला कर चुकी सी, मरना मैं भी चाहती सी, फिर अचानक भाभी जान ने छेती जन्म दिता। इन्हें जन्म दिन दिया सारी भाभी जान भी सानू छड़ के अल्लाह नू प्यारी हो गई। मेरे हालातों नू वेखते हुए भाई जान ने मेरी चोरी विच सेती नू मेरे हवाले कर दिता। एदो मासूम जिहा चेहरा उहदे नन्ने नन्ने हाथ जो मेरे चेहरे ते लगे उन्हां नन्ना हाथां उन्हां अखां ने मैनू मेरे अंदर दी मां नू झंझोड़ के रख दिता। उस दिन मैं फैसला लिया कि मैं अपना घर कदे नहीं वसावां। मेरी जिंदगी का हम बस यही मकसद सैदा सैदी कितने ना कितने मैं डरती सी मरण तो कि मेरे बाद इन्हों दो आंदा क्यों कुपी जान समझ के नहीं मां समझ के मैं इन्हों दो पाल पूस के वड्डा गया। जिंदगी ने जो खिलवाड़ मेरे नाल खेडी मैं अपनी पी नाल कदे नहीं होन दवांगी। मेरी सेती जब कुछ भी कदे बर्दाश्त नहीं कर पावे। मैंने माफ कर दो बुबी जान, मैं जाने अनजाने तुहानू बहुत बुरा भला कहता। तुसी ता मैंने हमेशा अपनी मां वांग पाल पोस के वड्डा कीता, मेरा ख्याल रखिया। मैं तो डिटे हथियार चक लिया, मैं माफ कर दो मम्मी जान, मैं माफ कर दो। नहीं सेती तू मैं माफ कर दे। मेरे दिल से एक अजीब जो डर सी, मेरा प्यार मेरे पर भरोसा ना कर पाया, मेरी इज्जत की परवाह ना करते हुए ना दुश्मनी की परवाह कर दे उन्हें मेरे नाल निकाह करन तो साफ इनकार कर। मैं नहीं सी चाहती कि वह बलोची तेरा मुराद यूं ही करता जो उस चूचक चौधरी ने मेरे नाल किया। हमेशा इसे करके मैं तेरे ते मुराद के खिलाफ है। हो सकते मैनू माफ कर दीती है तेरे, इस लिहाज ना मैं तेरी भी गुनाहगार मैनू माफ कर दीती जान। नहीं रफी जान गुनाहगार तुसी नहीं हो, ना इस रिश्ते ते ना अब्बू जान दे किसी भी चीज दे। असल च गुनेगार तो कोई होर है। कैदो तेरे अब्बा जान ते मेरा इश्क ते हमेशा ओदी अखां विच लड़कता है। बहुत वारी ओदी अखां च मैं अपने लिए बदनीति देखी, पर मैं भी अपने वादे की बहुत मैं ओदी कदे हो ही नहीं सा। वो मैंने किसी भी गले वसीले नहीं हासिल कर सकती। वो एक गल बहुत चंगी तरह जानता है जी फूफी जान, ता ही तो उन्हें अब्बा जान ने खबर पहुंचाई कि तुसी इस निकाल ही इनकार करता है, थी तो उन्हें स्नेहा भेज दिता वो रजामंद नहीं है। इस गल ने दोहां परिवारां दे विच दुश्मनी पैदा कर दिती। कैदों नूं तां मैं छड्डांगी नहीं, बहुत साजिशां कर लिया उन्हें,
उन्होंने मौत दे काट उतार के उदे सारे गुनाह दा बदला नहीं सेती है। वो अजिहा कुछ नहीं करे क्योंकि कह तो बहुत ही घटिया चलाक इंसान खेड़ उन्हें शुरू की थी सुना वो ना अपनी जान मैं चला ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਿਆ ਕੈਦੋਂ ਤੋਂ ਭੱਜਣਾ ਇੰਨਾ ਸੌਖਾ ਹੈ ਨਾ ਆ ਤੇਰਾ ਭੁਲੇਖਾ ਹੀ ਭੁਲੇਖਾ ਚੱਲ ਭਾਈਜਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਮਿਲਦੀ ਜਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਨੂੰ इने साल मैं तेरा झूठा खादा ते पीता है ते थोड़ी बहुत कमीनी मैं भी ते होई ना मैं तेरी रग रग तो वाकिफ हां तू की सोचा क्या तू ना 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 छोटे शाह जी मैं तुहानू अज तक जानिया ही नहीं कैदू जी तुहाडी गलत फहमी है तू इत्थे मेरे पीछे पीछे आप नहीं आया मैं तेनू खिच के लेके आई हां और तेनू अपनी मौत का सदमा हो गया तू कमली हो गई है कमली सही कह रहे हो कैदो जी मैं हुण तक कमली सी पर हुण मेरी अकल टिकाने आई है मैं चंगी तरह जानती सी कि मेरे शाह जी लभदे लभदे चिंदो नू इसे रात आउणगे मतलब ते चिंदो नू काबू करके मसलन दा कोई ना कोई जाल ते जरूर बिछाउणगे शाह जी तुसी मैनू उत्ते भेजण दी तैयारी कर रहे सी जरा थोड़ा जा उत्ते ते वेखो की आप जो हाय मैं मर जा ठीक ते होश आ जी हाय साहब मेरे हाथ च ने ते तेरी चोंच तो मैं इंज कड्डू जिन्ना चिर ही रांझा एक नहीं ना हो जांदे तेरे सावा दी डोर मेरे हाथ च रहनी है मरन तो पहला सुनते ले रांझे दा नां सुन के सेक लगा है ना कैदो रांझा इत्थे ही है रंगपुर च जेड़े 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 जोगी दे नाल तू मैनू गल्लां करदियां वेख्या ना ਔਰ ਰਾਂਝਾ ਹੀ ਹੈ ਕੈਦੋ ਰਾਂਝਾ ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਵੇਖ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਵੇਖ ਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੀ ਸੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਛਿੰਦੋ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਓਗੇ ਤੇ ਹੁਣ ਵੇਖ ਲਓ ਆਪਣਾ ਹਸ਼ਰ ਇਹੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਮਸੀਹ ਤੋਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਭੱਜਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਹੀਰ ਤੇ ਰਾਂਝੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਣ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਰੰਗਪੁਰ 'ਚ ਮੈਂ ਹੀਰ ਨੂੰ ਹੱਸਦੇ ਹੋਏ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਦੇਖ ਕੇ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੀਰ ਹੁਣ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਰੰਗਪੁਰ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ
तो मैं पूरी उम्मीद है कि वह बहुत जल्द मैनू भी अपना लेगी। मैं तो कोशिश ही करने छड़ती सी, पर हुण हीर ने कोशिश करनी शुरू कर दी। कोशिश केड़ी कोशिश दी गल कर रहा सरदिया? रूपी जान ओ छड्डो, तुसी दसो कित्थों आ रहे हो तुसी? मैं पीरां दे गई सी हीर ली मन्नत मंगन। मन्नत? हाँ, मन्नत मंगन गई सी मैं हीर ली। अल्लाह उन्हों सारी खुशियां नियमत करे ते सारे दुख दर्द हमेशा ली खत्म कर दे। ये गल आज तेरे चेहरे ते एक अलग ही नूर है, बड़ा खुश दिस रहा। मैं ही सोच के बहुत खुश हाँ कि आखिरकार खुदा ने मेरी फरियाद सुनी ली। हीर हुण हौली हौली रंगपुर नूं अपनाउण लग गई है। कल मैं हीर नूं सहती नाल हसते हुए वेख्या सी, ते अज तुसीं उहदे लई दुआ मंगण गए सी। ये सब वेख के दिल नूं बड़ा चंगा लग रहा है कि हीर हुण इस परिवार नूं अपनाउण लग गई है ते घुल मिलन लग गई है। एक लंबे अरसे बाद इस हवेली च हुण खंजर ते तलवारां दी नहीं बल्कि हासियां दी गूंज उठ रही है। फूफी जान, अम्मी दे जान तो बाद तुसी मेरा ते सहती दा बड़ा ख्याल रखिया, पर खुद पता नहीं कित्थे गुम रहे। होरां परिवारां नूं देख के मैनूं ऐ लगदा सी कि असी क्यों नहीं उन्हां वांग रल मिल के रहिंदे, असी क्यों नहीं नाल खेडदे खांदे पींदे। पर हुण लगदा है कि हीर इन्हां रस्मां नूं बदल देगी। हुण मैं तलवारबाजी, खून खराबा, लड़ाई सब बंद कर देना चाहुंदा। फूफी जान, मैं एक परिवार नाल जिंदगी जीना चाहुंदा। मैं हीर नूं हर खुशी देना चाहुंदा। मैं सिर्फ ते सिर्फ अपने परिवार की खुशी चाहुंदा। मैं नहीं चाहुंदा कि मेरे बच्चे अब्बू जान या मेरे वर्गे होण। मैं चाहुंदा कि ओह हीर वर्गे होण। मैं उन्हां नूं हमेशा हीर वांग खुश रहण की तालीम देवांगा। की होया फूफी जान, तुसीं रो रहे हो? दसो मैनूं की होया। जान कुछ तो बोलो, की होया तुहानू? कुछ नहीं सद्या, तैनू अज तलवारबाजी करदे वेख के मैनू एहसास होया कि मेरे बच्चे जवान हो गए। इन्ने निके निके होंदे सी जदों तां दोवां नूं अपने हत्थी पाल पोस के वड्डा किया, वक्त किवें लंघ गया पता ही नहीं चलिया। अल्लाह तैनू ते सेती नूं हर तकलीफों तो दूर रखे, ते हीर नूं भी। हाँ, हीर नूं भी। दोवें ननान पर जाइयां दिस नहीं रहियां, नजर नहीं आ रहियां। ओ दोवें बाग च गईयां ने सैती दी सहेली नूं मिलन। भाई जान, ओ तू है सैती, तू इन्नी घबराई क्यों है? भाई जान, उत्थे दसेंगे आखिर होया की है। फूफी जान, उत्थे उत्थे बाग च हीर भाभी जान। होश कर के दू, जिंदा आ तू जान दी है? आ तू की कर रही है? तेनू इलम भी है? हैं? तेनू पता है मेरे अमड़ी मैनू लभदे हुए इत्थे आ जाण, ते मैं इत्थों निकलांगा। मैं जद इथों निकल गया मैं तेनू नहीं छड़ांगा जिंदा, तू जानदी नहीं। कैदों बड़ी कुत्ती शहर,
शायद तू नहीं जानता कैदों, तेरे नाल रह रह के छिंदो भी बड़ी कुत्ती छै बन गई है, बड़ी कुत्ती छै। छिंदो मेरी गल सुन, तू कमली हो गई है कमली। तू नहीं जानती तू की कर रही है, और तू शेर दे मुंह च हाथ पा रही है हाथ। कैदो जी घटो घट हुण ते झूठ ना बोलो, तेनू पता है हुण मैं डर गई। तेनू पता तू की कह रहा है, मैनू डरना चाहिए। अपनी हालत वेख कैदो, मैनू तेरे चेहरे ते सिर्फ ते सिर्फ डर दिख रहा है। मच्छी देखी है बिना पानी के तड़फदी है। कैदो कैदो जी, जे तेनू कोई भरम है ना, ते अज मैं तेरे सारे भरम भुलेखे कर दूंगी। अपने दिमाग तो ये गल काढ़ दे कि मैं तेरे को डरदी हाँ। ना मैं डरदी सी, ना मैं डरदी हाँ। जिंदगी भर मैनू इको चीज का डर रहा है, ते ओ से सिर्फ कि मैं तेनू गवाह ना पवा। की क्यों, सिर घूम गया ना तेरा, तेरा सिर घूम गया, दिमाग घूम गया तेरा। किन्ने दुख दी गल है कह दो, तू अज तक नहीं समझ सकिया कि मैं तेनू किन्ना प्यार कर दिया। मैं तेरे एक इशारे ते जान देने भी तैयार बैठी रही, दिल ला बैठी सी मैं तेरे ना कह दो दिल। पर मैं किसी भी हालत च तेनू अपने तो दूर हुंदा वेख ही नहीं सी सकती, अपना फर्ज समझा फर्ज। तू जो जो कहता रहा है, जिवे जिवे कहता रहा है, मैं अखा बंद करके कर दी रही। मैं हमेशा तेरी कदर की थी, पर तू तू मैनू कदी समझिया ही नहीं। प्यार ते दूर दी गल, तेनू कदी मेरी परवाह ही नहीं हुई। जेड़ा प्यार मोहब्बत दा नहीं होया, वो किसी दा भी नहीं हो सकता। तेनू तेनू किसी रिश्ते दी अहमियत दा नहीं पता, ना तेनू अपने परिवार दी, ना भरा दी, ना धियां वर्गी भतीजी दी। पर अफसोस इन्ने साल मैं तेनू अपने सिर का साई समझती रही, ते तू तू मैनू अपने पैर दी जुत्ती जुत्ती समझदा रहा। मैनू कह दो तेरे ना वफा कमाउण दे पिछे मैं तेरे हर जुर्म शामिल हुंदी रही, तेरे हर माड़े चंगे काम च तेरा साथ दिंदी रही। मैं तेरे पिछे तेरे पिछे जो जो मैं पाप कमाए ने ना, तेरे पिछे लग के अज मैं अल्लाह ताला दी भूत खोल जोगी नहीं रही। आ आ तू तू की सोचती है हां कि तू मेरी बेगम बन सकती है। आ छिंदा एक बारी अपने वाल वेख, एक बारी मेरे वाल वेख, तेरे जिही औरत मेरी बेगम किवें बन सकती है। तू सिर्फ ये सिर्फ गुलाम बनन दे लायक है, गुलाम तेरे तलवे चट्टन लायक है तलवे। हाँ एक गल तो है, तेरी गुलामी दा इनाम तेनू जरूर मिलूगा। तेनू पता है तेरा इनाम की है, मेरी मौत। मिनू मिनू मैनू इनाम देने की तेरी की औकात है कैदो? तू मेरे से सवाल चुक रहा कि मैं तेरी गुलाम है,
तेरे तेरे चलवे चट्टू तू आप ऊपर वाले दी बहुत बड़ी गलती है, तू बहुत बड़ा गंद है कह दो। तेरी गुलामी करने की कीमत तो मैं हुण तक कर रही हूं, हुण तक, पर हुण नहीं, हुण नहीं कह दो, हुण नहीं, जो होना सी हो गया कह दो, ये वक्त तेरा नहीं, मेरा है, मेरा, तेरा वक्त निकल चुका है कह दो। हुण मैं हीर ते रांझे नूं मिला के तेरे सामने मिलवा के अपने पापा दा पछताप करांगी, ते जद तक ओ दो मिल नहीं जांदे ना कैदो जी, तू ऐसे किले ना कुत्ते वांग बजा रहेगा, बस एक बार ही ते रांझा मिल जान ओदे बाद मैनूं मौत भी आ जाए, मैनूं वो भी मंजूर है।